फ्रेंड्स बहुत ही बुरा हुआ है फ्रेंड्स, कुछ ज़्यादा ही बुरा हो गया मुझे। मैं रुद्राक्ष को हो गया कफ एंड कोल्ड एंड मेरी नोज ब्लॉक हो गए फ्रेंड। अगर आपको कफ एंड कोल्ड हो गया मैं आपको बताऊंगा कि क्या करना, और आपको डरने की कोई ज़रूरत नहीं। पॉइंट नंबर 1, आपको ये इतना गरम गरम सूप बनाना है जो मेरी मम्मा अभी मेरे लिए बना रही है। नंबर 2, हम लोगों को स्टीम लेना है, वो मैं अभी आपको बाद में बताऊंगा, पर अभी मैं आपको सूप के बारे में बताऊंगा। आप ऐसे देख सकते हैं कि मेरी मम्मा ने ये सूप बनाया। ये टमाटो सूप है जो कि बहुत ही टेस्टी है फ्रेंड्स, बहुत ही टेस्टी है। अब जो मुझे पिछली बार हुआ तो मैंने तब भी इसी को पिया था, और इस बार मैं यही पीऊँगा। आपको तो दिख रहा है मुझे कफ हुई है। तो फ्रेंड ये बहुत ही टेस्टी और एक अच्छा वे है कफ एंड कोल्ड को भगा देने का। बाय।